बार बार आपको खांसी हो जाती है, बार बार आपको जुकाम हो जाता है और आपको बार बार सर दर्द भी हो जाता है कि सर दर्द भी है जो आपका जाने का नाम ही नहीं ले रहा है, खांसी भी आपको बार बार हो जाती है और आपको जुकाम भी बार बार हो जाता है, तो मैं आपको बहुत ही अच्छी चीज़ बता रहा हूँ। आपने डेली रूटीन के अंदर एक केले का सेवन करना है। आपने डेली रूटीन के अंदर एक केला खाना ही है। इस चीज़ को आप बांध लें, बहुत ही अच्छी चीज़ है। आप डेली रूटीन में केला खाएं, फिर देखें आपको कभी सर दर्द भी नहीं होगा, कभी आपको खांसी भी नहीं होगी और कभी आपको जुकाम भी नहीं होगा। मेरे ऐसे टिप्स को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और मुझे फॉलो करें। थैंक यू।